नमस्कार दर्शक बंधु शुभ सकाळ आपण मानकु ओडिया न्यूज चैनल को स्वागत। आज मु आपण मानक पई ओडिशा तथा देश विदेशर बहुत सारा गुरुत्वपूर्ण खबर गुड़िए नहीं कर आसी सेथि पई वीडियोटी को शेष पर्यंत देखंतु एवं आपण आम वीडियोटी को केउ जिल्लार देखुचंती कमेंट माध्यम रे जणातु। जदि आपण आम चैनल रे नुवा कर आछंती तबे वीडियोटी गोटे लाइक करी दया करी चैनल टी को टिके सब्सक्राइब कर दियंतु एवं पाखरे आसुथिबा बेल आइकन को प्रेस कर रखंतु जहा फल रे भली गुरुत्वपूर्ण खबर आसिले आपण सर्वप्रथम में नोटिफिकेशन जरिया रे पाई परिबे। तबे देरी न करी चलंतु आज खबर उपर नजर पकाइबा। आज प्रथम खबर आगामी 3 घंटा पाई वर्षा और वज्रपात नहीं सतर्क रुहंतु। 6 जिला को पाणीपाग विभाग ऑरेंज वार्निंग। राज्यर विभिन्न स्थान में वज्रपात और वर्षा संभावना रही। आगामी 3 घंटा मध्य राज्यर 6 जिले में वज्रपात और वर्षा और पवन होबार संभावना रही। तेबे एने पाणीपाग विभाग सूचना देवा सह ऑरेंज वार्निंग जारी करिछि। भुवनेश्वर आंचलिक पाणीपाग केन्द्र पक्षरु जारी कराइथिबा सूचना अनुसार आगामी 3 घंटा मध्य ढेंकानाल बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा एवं कटक रे वज्रपात और वर्षा सह 40 रु 50 किलोमीटर बेगर पवन बही पारे। तो चलंतु नजर पकेइबा परवर्ती खबर उपरे। मागणारे मिलिबो सिलाई मेसिन। एही तारिखरु वितरण आरंभ। गरीब जनसाधारण पई केंद्र सरकार अनेक योजना आरंभ करिसंती। केतेक योजना अधीन रे सरकार सीधा सड़क लोकंकु सहायता जगाउछंती। एभଳି एक योजना माध्यम रे लोकंकु मागणा सिलाई मेसिन सह आर्थिक सहायता प्रदान करा जाउछि। मागणा सिलाई मेसिन स्कीम केंद्र सरकारक द्वारा आरंभ करा जाइछि जेउथिरे महिला माने 9000 टंका भी पाउछंती। तबे एहीपरि समस्त प्रकार सूचना सोशल मीडिया रे मध्य भाइराल हेबार लागिछि। वर्तमान एही सिलाई मेसिन लोकंकु वितरण भी आरंभ हेबा कुहा जाउछि। वर्तमान एही मागणा सिलाई मेसिन खूब शीघ्र लोकंकु मिलिबा नै सरकार घोषणा करिसंती। तो चलंतु नजर पकेइबा परवर्ती खबर उपरे। ओडिसा रे लागू हेबो आयुष्मान भारत योजना। जानतु काहाकु मिलिबो फायदा। ओडिसा रे बीजेपी सरकार गढिले आयुष्मान भारत योजना लागू हेबो। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना, प्रधानमंत्री आवास योजनार समस्त लाभार्थी माने एही आयुष्मान भारत योजना लाभ पाइबे। एने निर्वाचन पूर्वरु राज्य बीजेपी सभापति घोषणा करथिले। सेपटे ओडिसा रे नुवा सरकार गठन हेबा परे ओडिसा रे बीएसके कार्ड बंद होई जिवो। तो चलंतु नजर पकेइबा परवर्ती खबर उपरे। तबे दर्शक बंधु कोन आपनकर राशन कार्ड अछि कि खूब शीघ्र फ्री राशन सह मिलिबो 7टी सरकारी योजनार लाभ। राशन कार्ड धारीको पई खुशी खबर। एने कि मागणा राशन सह मिलिबो 7टी योजनार लाभ। आपण जानिसंती कि राशन कार्ड रे केवल मागणा राशन नुहे एही सरकारी योजनार लाभ मध्ये मिलुछि। अर्थात आपनको पाखर राशन कार्ड थिले फ्री राशन सह जने सरकारी स्कीम रो मध्य फायदा पाई परिबे। तेबे केंद्र सरकार द्वारा आरंभ होइथिबा प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजनार मूल उद्देश्य हेउछि गरीब परिवार को स्वच्छ ईंधन जगाइबा। एही योजना अधीन रे राशन कार्ड धारक मानकु एलपीजी गैस सिलिंडर मागणा रे जगाई दिया जिवो। तो चलंतु नजर पकेइबा परवर्ती खबर उपरे। एथर रथयात्रा रे पानी पाउच एवं पॉलिथिन बैग निषेध करा जाइछि। 10 रु 15 लाख श्रद्धालुଙ୍କ समागम संभावना। चलित रथयात्रा रे 10 रु 15 लाख श्रद्धालुଙ୍କ समागम हेबार आशंका करिछि प्रशासन। एथि निमंते गत रथयात्रा बैठक रे प्रशासन अनुमान लगाइछि। चलित रथयात्रा रे परिवेश प्रदूषण रोकिबाकू प्रशासन कड़ा अभिमुख्य ग्रहण करिछि। पानी पाउच और पॉलिथिन बैग व्यवहार निषेध करिबाकू प्रशासन निष्पत्ति नेइछि। तो चलंतु नजर पकेइबा परवर्ती खबर उपरे। खूब शीघ्र महिला को सरकारक महा भेटी। खाता को आसीबो 6000 टंका। केबे ओ केमिति आसीबो जानि नियंतु। प्रत्येक श्रेणी को ध्यान रखी सरकार योजना जारी रखिसंती। अनेक योजना केंद्र सरकारक द्वारा परिचालित हेउथिबा बेले केतेक राज्य सरकारक तरफरु परिचालित हेउछि। आलोचना करा जाउथिबा एही योजनार नाम हेउछि प्रधानमंत्री मातृवंदना योजना। प्रकृत रे प्रधानमंत्री मातृवंदना योजना किछि महिलांक पई सरकार आरंभ करिथिले। एहार अर्थ शिशुर जत्न नेबा पई कोनोसी अभाव न रहिबा पई गर्भवती महिला मानकु शिशुर जत्न पई 6000 टंका दिया जाउछि। तो चलंतु नजर पकेइबा परवर्ती खबर उपरे। शौचालय योजना रे मिलिबो 12000 टंका। एमिति करंतु आवेदन। आमे सरकारी योजना सह जड़ित एक योजना विषय रे कहिबाकू जाउछु जेउथिरे समस्त लोकंकु सुविधाजनक शौचालय जोगाई देबाकू प्रतिश्रुति दिया जाइछि। जेउ माने एही योजना सह जड़ित थिले सेमानकु शौचालय निर्माण पई टंका दिया जाई सारिछि। जदि आपण मध्य एही योजना रे जोग देबाकू चाहंती तेबे आपणकू एथि पई ऑनलाइन रे आवेदन करिबाकू पड़िबो एवं आपणकू परवर्ती समय रे शौचालय निर्माण निमंते 12000 टंका मिलि जिवो। तो चलंतु नजर पकेइबा परवर्ती खबर उपरे। माडी आसुछि भयंकर महामारी। सारा विश्व को सतर्क कराइला WHO। विश्व स्वास्थ्य संगठन समग्र विश्व को अन्य एक महामारी सम्मुखीन हेबाकू प्रस्तुत हेबाकू कहिछि। एही महामारी कोविड-19 अर्थात कोरोना ठारू बड़ होई पारे। ब्रिटिश रो वरिष्ठ वैज्ञानिक चेतावनी देबा परे WHO एही रोगर मुकाबिला पई प्रस्तुति आरंभ करि सारिछि। द गार्डियन रिपोर्ट अनुसार ब्रिटेन रो मुख्य वैज्ञानिक परामर्शदाता पैट्रिक भालांस कोविड अपेक्षा अधिक विपज्जनक रोग विषय रे विश्व चेतावनी दैछंती एवं सतर्क रहिबाकू कहिसंती। तो चलंतु नजर पकेइबा परवर्ती खबर उपरे। लोकसभा निर्वाचन परे पुणी लागिला महंगा बिजुलीर झटका। एथर केते बढ़िला रेट देखि नियंतु। लोकसभा निर्वाचन शेष हेबा मात्रे उत्तराखंड महंगा विद्युत आउ एक झटका लागिछि। शक्ति निगम जून मास पई इंधन एवं शक्ति
ବିକ୍ରୟ ମୂଲ୍ୟ ସଂଶୋଧନ ହାର ଘୋଷଣା କରିଛି। ଜୁନ୍ ମାସ ପାଇଁ ୟୁନିଟ୍ ପିଛା ବିଦ୍ୟୁତ ହାର 12 ପଇସାରୁ 45 ପଇସାକୁ ବୃଦ୍ଧି ପାଇଛି। କ୍ରମାଗତ 11 ମାସ ପାଇଁ ଶକ୍ତି ନିଗମ ଦ୍ୱାରା ଗ୍ରାହକଙ୍କୁ ବିଦ୍ୟୁତ ବିଲ୍ରେ ଝଟକା ଦିଆଯାଉଛି। ତ ଚାଲନ୍ତୁ ନଜର ପକେଇବା ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବର ଉପରେ। ତ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ପ୍ରତ୍ୟେକ ଦିନ ଏପରି ସକାଳର ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ ଖବର ଗୁଡ଼ିକ ଦେଖିବା ପାଇଁ ଆମ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ କରିଦିଅନ୍ତୁ, କାହିଁକି ନା ପ୍ରତ୍ୟେକ ଦିନର ଏହିପରି ବଛା ବଛା ଖବର ଗୁଡ଼ିଏ ଆମେ ଆପଣମାନଙ୍କ ପାଇଁ ନେଇ କରି ଆସୁଛୁ, ଯାହାର ଅପଡେଟ୍ ଆପଣମାନେ ଆମ ଚ୍ୟାନେଲ ମାଧ୍ୟମରେ ପାଇପାରିବେ। ତେଣୁ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ କରି ବେଲ୍ ଆଇକନକୁ ପ୍ରେସ୍ କରିବା ପାଇଁ ଜମାରୁ ଭୁଲନ୍ତୁ ନାହିଁ। ଭିଡ଼ିଓଟିକୁ ଶେଷ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଦେଖିଥିବାରୁ ଆପଣଙ୍କୁ ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ। ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ।